चैनल। आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल गेमर चैनल में। आज हम बताएंगे वीडियो कॉलिंग ऐप, वीडियो दिखाएंगे आपको। और लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें इस चैनल को। अपना प्ले स्टोर खोल ले और आप सर्च बार पर जाएं और सर्च किए विंग वीडियो कॉलिंग रिंगटोन वीडियो रिंगटोन। ये 16 MB का ऐप है, आप इसे डाउनलोड कर लें। और ये कैसे होगा, डाउनलोड पास होगा तो मैं इस वीडियो को बड़ी नहीं होगी। हो रहा है इसकी 5 लाख जनों हैं, 5 लाख से ऊपर जनों ने डाउनलोड किया और 4.5 की रेटिंग है। मैंने इस ऐप को इंस्टॉल करी है, आप भी कर लें। और ओपन दिखा रहा हूँ आपको, इस पर चला कर दिखाता हूँ। ये आपसे पहले आपका नंबर मांगेगा। मैं आपको अपना नंबर नहीं दिखा सकता, इसलिए वीडियो बंद ये अपना नोटिफिकेशन एक्सेस को दे दें विंग को। ओके दबा दें, परमिशन मांगेगा और ऑल सेट है। ये आपसे बाद में नंबर मांगेगा। अपडेटिंग कॉन्फ्रेंस प्लीज वेट। वीडियो पॉज कर देता हूँ 2 मिनट। ये आपसे आपका नंबर मांगेगा, प्लीज़ अपना नंबर भर दें। मेरा नंबर आपको बता देता हूँ, ये रहा 97 8 16 55 96 और नेक्स्ट दबा दें। सेंड हो गया नंबर। ये कोड आ रहा है, मुझे मैसेज आएगा कोड। उसमें मैं ये हटा रहा हूँ चीज़ें। कहते कोड क्या आएगा 2 मिनट यूज़ कर देता हूँ, लगता है टाइम लगे। आ गया है। दोबारा आएगा कोड। पहले आया अलग नंबर पर, अब क्या आएगा अलग नंबर पर।